प्यारे बच्चों देखो पोटैटो। पोटैटो को हिंदी में आलू कहते हैं। यह बहुत लोकप्रिय सब्जी है। प्यारे बच्चों देखो टोमेटो। टोमेटो को हिंदी में टमाटर कहते हैं। यह लाल और रसदार होता है। प्यारे बच्चों देखो अनियन। अनियन को हिंदी में प्याज कहते हैं। यह खाने में स्वाद बढ़ाता है। प्यारे बच्चों देखो कैरेट। कैरेट को हिंदी में गाजर कहते हैं। यह सेहत के लिए अच्छा होता है। प्यारे बच्चों देखो कैबेज। कैबेज को हिंदी में पत्ता गोभी कहते हैं। यह हरे रंग की सब्जी है। प्यारे बच्चों देखो कॉलीफ्लावर। कॉलीफ्लावर को हिंदी में फूल गोभी कहते हैं। यह सफेद रंग की होती है। प्यारे बच्चों देखो ब्रिंजाल। ब्रिंजाल को हिंदी में बैंगन कहते हैं। यह बैंगनी रंग की सब्जी है। प्यारे बच्चों देखो स्पिनाच। स्पिनाच को हिंदी में पालक कहते हैं। यह हरी पत्तेदार सब्जी है। प्यारे बच्चों देखो पीज। पीज को हिंदी में मटर कहते हैं। ये छोटे हरे दाने होते हैं। प्यारे बच्चों देखो क्यूकम्बर। क्यूकम्बर को हिंदी में खीरा कहते हैं। ये ठंडक देता है। प्यारे बच्चों देखो रेडिश। रेडिश को हिंदी में मूली कहते हैं। ये सफेद और लंबी होती है। प्यारे बच्चों देखो बॉटल गोर्ड। बॉटल गोर्ड को हिंदी में लौकी कहते हैं। ये हल्की और हेल्दी होती है। प्यारे बच्चों देखो बिटर गोर्ड। बिटर गोर्ड को हिंदी में करेला कहते हैं। ये कड़वा लेकिन फायदेमंद होता है। प्यारे बच्चों देखो पम्पकिन। पम्पकिन को हिंदी में कद्दू कहते हैं। ये नारंगी रंग की सब्जी है। प्यारे बच्चों देखो लेडी फिंगर। लेडी फिंगर को हिंदी में भिंडी कहते हैं। ये लंबी हरी सब्जी है। प्यारे बच्चों देखो कैप्सिकम। कैप्सिकम को हिंदी में शिमला मिर्च कहते हैं। ये कई रंगों में मिलती है। प्यारे बच्चों देखो बीन्स। बीन्स को हिंदी में फली बीन्स कहते हैं। ये हरी और लंबी होती है। प्यारे बच्चों देखो टर्निप। टर्निप को हिंदी में शलजम कहते हैं। ये गोल और सफेद होता है। प्यारे बच्चों देखो स्वीट पोटैटो। स्वीट पोटैटो को हिंदी में शकरकंद कहते हैं। ये मीठा और पौष्टिक होता है। प्यारे बच्चों देखो ब्रोकली। ब्रोकली को हिंदी में ब्रोकोली कहते हैं। ये हरी और हेल्दी सब्जी है।